सो हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू दी अनदर वीडियो एंड इट्स योर बेस्ट वीडियो राइडर गाइस। आई होप आप मेरे ब्लॉग्स बहुत अच्छे से एंजॉय कर रहे होंगे, बहुत खुश होंगे। एंड ये रही अपनी ब्यूटी। और भाई एक बार फिर से नाम चेक कर लो, बता दो कैसा लग रहा है भाई। और ये रहा अपना दोस्त काला खट्टा व्लॉग, जो आपने मेरे पिछली वीडियो में देखा था। एंड अपनी डर्ट के साथ आज डर्ट भी जा रही है हमारे साथ, तो हमने सोचा आज छोटी सी राइड करके आते हैं यार। मेरे और जो दोस्त लोग हैं जो साथ में राइड पे जाते हैं वो तो आज थोड़ा बिजी हैं, थोड़ी उनके फैमिली में से कोई हॉस्पिटलाइज है तो वो वहाँ पे बिजी हैं, तो वो नहीं जा पाएंगे। तो आज हम दोनों ही जाने वाले हैं, तो फटाफट निकलते हैं। पहले करते हैं गाड़ी को कोल्ड स्टार्ट, अपनी ब्यूटी को। ओ चेक दिस आउट गाइस, तो गाइस लेट्स गो, निकलते हैं यहाँ से। हमारी गाड़ी कोल्ड स्टार्ट तो हो चुकी है, तो फटाफट निकलते हैं। आज तो बैग भी नहीं लेके आया मैं। चले चल, हाँ पीछे से निकलते हैं, वापस पीछे से निकलते हैं, पीछे दीपनगर से ही निकलते हैं। होए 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 भाई, क्या चिंगाड़े मार दिए भाई। कभी कभी निकालो जब। भाई टनल के अंदर आवाज़ सुनना तुम, देख ये छोटा सा टनल है, यहाँ आवाज़ चेक करना गाइस। ओए होए ओए होए भाई, एक नंबर यार, एक नंबर। भाई कहाँ घुसा रखा बहन चोद। भाई इतनी छोटी गली में कौन घुसाता भाई ट्रक, पता नहीं कहाँ से लेके आ जाते हैं बहन चोद। होए होए, क्या ही मज़ा आ रहा है भाई, क्या ही मज़ा आ रहा है सूतने में। ये देखो लौंडे की डर्ट, वो तो गाइस आज हमारा कुछ ऐसा प्लान है कि आज हम रायपुर जाने वाले हैं, जाने के हवाले जा ही रहे हैं। तो देखते हैं वहाँ पे कुछ रिएक्शन मिल जाते हैं तो। एंड ऑल जो भी ये रहने वाला है वो सब आपको दिखाएंगे। तो प्रॉपर माल देवता से हम ऊपर जाएंगे, द्वारा एक जगह पड़ती है, वहाँ पे जाने वाले हैं। तो भाई आज के दिन वहाँ पे ज़्यादा रश रहता है और मस्त जगह है भाई एकदम। तो आज वहीं जा रहे हैं यार हम, तो फटाफट आपको आगे पहुंचने के बाद मिलते हैं। जरा यहाँ से हौज पौज से निकल जाए। ये देखो भाई इलेक्शन की तैयारी चल रही है भाई, इलेक्शन की। पंखा देखो लौंडे के रिएक्शन चक लेंगे पुत्र, पर चकेंगे तो तभी ना जब ये ट्रैफिक से हटेंगे। लौंडिया तो दिख नहीं रही यार। ये ओए होए, क्या ही मजा आ रहा है भाई, क्या ही मजा आ रहा है भैंस की आँख। थोड़ी हाई पर राइड हो जाए भाई।
भाई नेकेड बाइक होती है ना तो और भी ज़्यादा मज़ा आता है भयंकर निकालने में। ये कटिंग तो मस्त है भाई, बढ़िया एकदम कटिंग। ये मज़ा आ गया भाई, मज़ा आ गया। गुज्जा भूसड़ी के गांड में घुसेगा क्या? दिख रहा है गाड़ी आ रही है फिर भी घुसाया जा रहा। तो गाइस फिलहाल हम पहुंच चुके हैं यहाँ रायपुर महाराणा प्रताप चौक पे, एंड हम आज मालदेवता से ऊपर निकलेंगे। तो देखते हैं वहाँ कुछ रिएक्शन मिलते हैं तो आपके लिए ज़रूर कैप्चर कर लेंगे। एंड देखते हैं ऊपर द्वारा जाके कैसा है। सुना तो बहुत है मैंने कि मस्त है, गया नहीं हूँ मैं ज़्यादा ऊपर, पर अभी फ़िलहाल यहाँ से गाड़ी सूखते हैं। देख के बस भाई शेखर, देख के आगे गाड़ी। भाई ये सीधी रोड है, अगर यहाँ पे गाड़ी ना हो ना तो भाई बड़ा मज़ा आता है यार इस रोड में सूतने में, मजाक से हटके। और भाई ये देखो मौसम चेक करो आप, ओहो ऐसे में तो भाई नदी में बैठ के पानी चल रहा हो मस्त एकदम, चिकन बनाओ और साथ में लेके बैठो सामान, आए हाय जो मज़ा आता है ना भाई। बहुत किया भाई, बहुत घूमे ऐसे पहले हम, मज़ा आता है भाई। कोई नहीं, गर्मी आने वाली है फिर से जाएंगे। शेखर कहाँ रह गया भाई? तभी तो बोलूँ वुमेन, वुमेन भाई वुमेन। ये आ गया अपना लौंडा, आ गया भाई। ये बच्ची थी यार, पर क्यूट सी थी, प्यारी सी एकदम। भाई डर्ट है ना, डर्ट है तभी तो कुदारा है बेंचो। तगड़ी है भाई, तगड़ी तगड़ी व्हीली भाई, व्हीली सीख गया लौंडा। एक बार पलट गया था, मेरे साथ किया था, बट अब ठीक ठाक करने लग गया भाई। कोई नहीं, मस्त ऐसी सीखेगा, ऐसी सीखेगा ऐसी। ये बढ़िया, लंबी लेके जाएगा, लंबी लंबी लेके जाएगा, लंबी। लीन मारने का बहुत मन है भाई मेरा। नहीं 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 नहीं, हो।
सेक्शन चक लियांगे पुत्र। सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना भाई कैसी जगह लग रही है आपको। हो देहरादून वालों को तो ऑलमोस्ट सब जगह का पता ही है, बट कोई बाहर से देख भी रहा है तो यहाँ आके एक बार देखना भाई, सुकून मिलता है भाई, सुकून एकदम। एक घर हमारा भी होना चाहिए था भाई यहाँ पे ऐसी जगह में। अरे हाय मज़े ही मज़े। वीकेंड पे आओ भाई, वीकेंड पे ऐसी ऐसी जगह मज़ा आता है। दिस इज काला खट्टा व्लॉग गाइस। ये जा रहा है इसकी बहन की, ये ले। भाई व्यू चेक करो आप, व्यू चेक करो। भाई रिएक्शन मिल रहे हैं पर दूर दूर से मिल रहे हैं यार, पास में नहीं आ रहा कोई। पास में भी तो तब आएंगे ना जब कोई पास होगा। अबे यार भाई जगह देखो कितनी प्यारी है, ये व्यू चेक करो भाई। एक सेकंड है भाई, चेक दिस आउट गाइस, व्यू चेक करो आप। चल चल चल, मैं तो कुछ देख रहा था। चेक करो भाई, यहाँ सीन चेक करो। हाय कितना ही प्यारा लग रहा है। भाई कुछ ऐसी है अपने डेस्टिनेशन। ओहो, और ये देखो भाई क्या ही मस्त जगह है, क्या ही मस्त जगह है भाई। ओ चेक दिस आउट गाइस। क्या कह रहा? पत्थर लगा दे वो, छोड़ दे छोड़ दे। तो भाई चलते हैं, थोड़ा कुछ खाते पीते हैं एंड फिर देखते हैं यार, वापस निकलेंगे। हाँ तो फाइनली गाइस हमारी पेट पूजा तो हो चुकी है, अब हम वापस के लिए निकल रहे हैं। और ये था भाई मैगी पॉइंट एक, 3 इडियट्स। ये प्लेस पड़ती है द्वारा। तो भाई आप यहाँ पे आ सकते हो अगर किसी को आना है तो, जगह भी मस्त है। और ये देखो भाई व्यू तो बड़ा ही सेक्सी आता है यहाँ से। तो लेट्स गो गाइस, निकलते हैं हम फटाफट।